अस्सलाम वालेकुम। परमानोल ये भाईजान गुरदियां नूं वाश करता है, गुरदियां दी फिटनेस वास्ते है। ठीक है, ये तकरीबन 4-5 दिन का चूज़ा होवे शुरू कर देवो। ठीक है, तो इनका बहुत ही अच्छा रिजल्ट है, बहुत अच्छा फ़ायदा है। ठीक है, परमानोल इनू इस्तेमाल करो, इस्तेमाल करके इहदे नाल चूज़े की ग्रोथ भी होंदी है, चूज़ा बड़ा फिट रहिंदा है, गुरदे वाश हो जाते हैं, गुरदियां नूं बड़ा सही रहिंदा है। तो ये इस्तेमाल करो। उस तो बाद नाल इहदे एडक पा लवो, कोई मसला नहीं, वो भी ठीक है। नाल ईसल पा लवो, वो भी ठीक है।